बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नन मुझे जोड़ो डिटर्जेंट डिश वॉश मार्केट की तो कहते हैं विम वगैरह दासी जो है दी मेन कंपोनेंट चिकुम दी क्या ना बदी दो डी मिनरलाइज वाटर दी डिस्टिल वाटर चिकुम देल सी इदी पीएच लेवल हम कामी और दिन एलो मुस फ्रेगनेंस था और SLS था और एसिड सेलरे था कास्टिक सोडा था और दो चीज़ों यूरिया था ये मुझे मेन कंपोनेंट थी ऊपर दी क्या ना 100 ml की मुझे लो वनी मोल के मिक्स को दो मुझसे सॉल्ट था एक ही मोल के मिक्स को दो सल के मोल पे स्केल कड़ी हुई है ना जगह डालते के दो 500 ml ऊपर दी डीमिनरलाइज वाटर दी कोशिश इधर बुद्धि की मुझे वो चीज़ सही शो पदी की वो मुझे इस्तेमाल हो एसिड सेलरे दो तकरीबन 75 मिलीग्राम दी दो एसिड सेलरे था एसिड सेलरे था सल्फ्यूनिक एसिड हम येल्शी एसिड सेलरे होती लस्पनो मत येल्शी यदि डी नमूने दी उधर ढेर चीज़ें ने देना जुड़ी सर्फ शो हैंड वॉश पे चेसम डिटर्जेंट दी देना जुड़ी हदा और ऐसे मिक्स को तो एसिड सेलरे तब 10-15 मिनट मुझे मिक्स को 500 ml उबो की वो सर द्वायम ज़रूरी तुम दा अकास्टिक सोडा दा तो कास्टिक सोडा दा दा वो मुझे उस सेपरेट पदी के तकरीबन यूँ 400 ml के लिए मिक्स को पति के और तो मिक्स को 100 ml बदल सी लोन देखा बजी ना माची 400 ml की मुझे कास्टिक सोडा आ चुकी कुछ कास्टिक सोडा दो हीट पे दो कई बगैर ग्लव्स वगैरह चीज़ा न दा कमान पकोर कदा मसाले जुड़ो बल्शी एसिड सेलरे 500 ml की एड कर दा और दो कास्टिक सोडा दा वो दी की मिक्स को एसिड सेलरे सर ज़ा वो से मिक्स SLES अच्छा वो शोर किधर चम्मच значит самра possible ये बतेरो बोस तेरा ठीक हाँ तो मिक्स कर नूर सब की पोती हो जी इतना कर दो मिक्स नहीं कड़ा की दो नमक ना बस दो मिक्स कर वंदे तो मिक्स दात नौ लग गया चम्मच तक हद्दी की उस मुझे खीरी SLS रशूर उस पर की क्लोरम सोडियम क्लोराइड आचू ची मुझे तो नॉर्मल जब एक मोल गए हो 100 मिलीग्राम उबो के बिल मिक्स करी जाओ से मिक्स का मुझे कलर आचू विम कलर दा मुझसे येलो विम कुछ नावर के मिक्स को और तो दे अल्लाह खैर की मुझे लोगों ने फ्रेगनेंस आचू फ्रेगनेंस खुशबू और दो टोल ना ग्रोन कंपोनेंट था तकरीबन 1600-1800 रुपये लीटर था दो लेमन फ्रेगनेंस था देखिए बोले नींबू खुशबू रुचि करके हमें तो बड़ी मिक्स लेमन की बजाय वो जो
بس हाँ जी तो बेसिकली موږ نن جوړ کو ډیټرجنټ ډیش واش او دا ډېر په کم اماونټ کې جوړیږي تقریبا 1 لیټر ده دې ډیټیل به تاسو ته شیر کوم دې کې بیسیکلی موږ اسید سیلری کاسټک سوډا او سوډیم کلوراید SLES یوریا فریگننس کلر او سیټریک اسید استعمال کړي هغه سم سیزونه به تاسو مو شیر کو په دې سم خرچار وسی अब हम तो सर शेयर को तो तकरीबन उस मिनिमम चिदानो 12 घंटे वो पकोरी चिदा बल नॉर्मल पोजीशन रोश तो इस्तेमाल होल शे तो सिंपल प्रोडक्ट तो सी आर सरा पकोर पे जुड़ावल शे बाद से अवेलेबल दी द केमिकल पेशावर के नौशार के RCT के अवेलेबल दी तो से रोडल शे तो हम तकोर इस्तेमाल दे परम जुड़ावल शे वो कमर्शियली په دې باندې ښه بزنس کول شي او ډېر ایزي او پروفیټیبل بزنس دی